देखो पाकिस्तान की हालत ख़राब है, वो हमसे लड़ नहीं सकता, ठीक है। तो अभी उसको क्या चाहिए कि अमेरिका उसको दिख रहा है कि इंडिया के सपोर्ट में आ जाएगा, रशिया ऑलरेडी इंडिया के सपोर्ट में है, सारे बड़े बड़े जो पावरफुल कंट्रीज हैं वो इंडिया के साथ हैं, फ्रांस भी हमारे साथ है, ठीक है। और इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि चाइना ने हमारे खिलाफ नहीं बोला, ठीक है। तो अब पाकिस्तान आइसोलेट हो गया, इसीलिए वो टर्की और ईरान के पास भागा। ये डायनेमिक्स है। अब उसको पता है कि पिटाई बहुत गंदी वाली होगी, तो क्या करूं, तो इसलिए ये जो डायलॉग है वो उन्होंने मारा।